नमस्कार भाइयों, दिवाली का सबसे बड़ा फाइनेंसर होम एजेंसी इस गर्मी में लेके आया अपने ग्राहकों के लिए गोदरेज के फ्रिज पे एक जबरदस्त स्कीम ऑफर। 210 लीटर के गोदरेज के फ्रिज में आपको मिलता है 3000 रुपए तक का एक्सचेंज ऑफर। इसके अंदर मिलता है आपको सेल्फ टफिंग ग्लास, एक्स्ट्रा ट्रे सिस्टम। इसके साथ ही आपको मिलता है 10 साल कंप्रेसर की गारंटी प्लस 1 साल कंप्लीट फ्रिज की वारंटी। अगर आपको फाइनेंस करवाना है बजाज में, होम क्रेडिट में, HDFC में, IDFC में 0 डाउन पेमेंट फाइनेंस हो जाएगा। एक्सचेंज ऑफर फाइनेंस पे भी अवेलेबल रहेगा। अधिक जानकारी के लिए हमारे इंस्टाग्राम चैनल को फॉलो करें और फॉलो करके आने वाले को एक एक्स्ट्रा गिफ्ट दिया जाएगा।